अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो ये ग्लॉक 26 Gen 4 पिस्टल आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त पिस्टल है। अगर कोई साथी बाई करना चाहते तो हमारे साथ जो है व्हाट्सएप पर रब्ता करें। तो इसको आपको क्लोजअप में दिखा देता हूँ ताकि आपको इसका जो है अंदाज़ा हो जाए इसकी फ़िनिशिंग का। तो बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके 10 राउंड आते हैं इसके मिग में। इसके अलावा इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो इंशाल्लाह इसकी टेस्ट वीडियो भी आपके साथ शेयर करता हूँ और इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में आप मुझे ज़रूर बताएं कि इसकी साउंड क्वालिटी आपको कैसी लगी। तो बहुत ही ज़बरदस्त पिस्टल है। और इसके अलावा मुझे तो बिल्कुल पर्सनली पसंद नहीं है, क्योंकि सेफ्टी के लिए मुझे बस 30 बोर की इंटरचेंज पिस्टल जो होती है ना, डंगर का बैरल हो और इंटरचेंज 30 बोर पिस्टल हो, यानी रशियन की फ़र्स्ट कॉपी। उसका कलर भी ख़राब नहीं होता, लाइफ टाइम के लिए जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और इसके अलावा ये पिस्टल आप देख लें, बहुत ये भी अच्छी है, लेकिन मुझे बिल्कुल पसंद है। अगर थोड़ी सी भी गिर जाए तो टूट भी जाती है और इसके अलावा इतने पैदार नहीं होती। तो चलिए आप कीमती टाइम ज़ाया नहीं करता हूँ टेस्ट फायर की तरफ। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, व्यूअरों, चेक कर लो। ये है ग्लॉक 26 मुकम्मल स्मॉल पिस्टल जो डायमंड एंड टेक्निकल वेपन वालों ने बनाए हुए। हमजा भाई, जो आपने गुजरावाला से आपने ऑर्डर किया था, ये आप वाला का पिस्टल है। इसके ऊपर हम टेस्ट फायर करते हैं, आप चेक कर लें इंशाल्लाह। Okay, thanks for watching my videos.